तो सबसे पहले आप लोग यह साउंड इफेक्ट सुनो। अब यह साउंड इफेक्ट सुनो दोस्तों। जो आप लोग ने साउंड इफेक्ट सुना है, यह साउंड इफेक्ट मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आता है कि मैसेज आता है कि कमरुल भाई फ्री नो कॉपीराइट, जिसमें कॉपीराइट भी ना आए, और इस प्रकार का फनी कॉमेडी अगर आप रील बनाते हो, को ब्लॉग बनाते हो, किसी भी प्रकार का वीडियो बनाते हो, तो इसका फनी कॉमेडी वाला जो साउंड इफेक्ट होता है वो कहाँ से हम लोग ले सकते हैं, कहाँ से यूज करें जहाँ से कॉपीराइट भी ना आए, बाद में कभी चैनल को मोनेटाइज में भी दिक्कत ना हो। कुछ भी हो मतलब कुछ भी हो मतलब जो आज के इस वीडियो में मैं दोस्तों आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप इस प्रकार का फ्री नो कॉपीराइट साउंड को डाउनलोड करेंगे और कैसे आप यूज करेंगे एडिटिंग के टाइम। और दोस्तों अभी के टाइम मैक्सिमम लोग रील्स बनाते हैं, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे बनाते हैं कॉमेडी रील्स, और इनमें ये जो साउंड इफेक्ट होता है भर भर के यूज करना पड़ता है, तभी आपका एक फनी कॉमेडी रील्स बन पाता है। तो आपके लिए काम का वीडियो है, पूरे वीडियो को देखना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। छोटा सा है लेकिन काम का वीडियो है, पूरा वीडियो देखना, ठीक है? मैं दिखाता हूँ कैसे आपको करना है। ओके, मिलते हैं। उसके बाद डायरेक्ट गूगल पे आओगे, क्रोम ब्राउज़र पे आया हूँ मैं। यहाँ पे लिखना है माई स्टैंड, ठीक है? जैसे ही लिखोगे सबसे ऊपर आएगा जो, उसी को आपको क्लिक करना है, जो रेड कलर का होगा, देख सकते हैं आप। जैसे यहाँ पे आओगे बहुत सारा आपको कुछ वाला आवाज़ मिलेगा। आपको जो जो अच्छा लगे वो डाउनलोड कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट है। मुझे तो 2-3 मैं यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ फिलहाल एग्जाम्पल के लिए। जैसे मैं डाउनलोड करूँगा यहाँ पे क्लिक करेंगे, रुको 1 मिनट। जैसे मैं क्लिक किया देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे पूरा MP3 आप लोग डाउनलोड कर लेना, जैसे मैं कर रहा हूँ। ऐसे आपको डाउनलोड कर लेना है, सीधा फाइल में सेव कर लेना है इसको, ठीक है? जैसे फाइल में ऐसे करके 2-3 आपको कर लेना है, जो जो आपको आपके वीडियो के हिसाब से आपको करना है। मैं तो 2-3 ही करूँगा फिलहाल। ये भी मुझे ये फावा, चलो इसको भी डाउनलोड कर लेता हूँ। आपको भी ऐसे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है? समझ गए ना? आपके पास जो एडिटर है उससे आप एडिट कर सकते हैं। जैसे मेरे पास VN है, मैं VN से करता हूँ। जैसे मेरे पास ये वीडियो है, ठीक है? मैं इसी में दिखाता हूँ आपको कैसा करना है। जैसे यहाँ पे लगाना है, तो जैसे ऊपर वाले पे क्लिक करोगे म्यूज़िक में, और यहाँ पे देख सकते हैं आप डाउनलोड किए थे, सारा आ गया यहाँ पे। अपने हिसाब से यहाँ लगा सकते हो कहाँ कहाँ लगाना है इसको, और मैं तो यहाँ पे लगा लिया। आप भी लगा सकते हो यहाँ पे। ये देखो मैंने दोनों ही लगा लिया। ऐसे आपको भी लगाना है, ठीक है? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर लेना और फॉलो भी कर लेना, और लाइक कमेंट ज़रूर करना।